आज अचानक मेरे दिमाग में पतंग उड़ाने का ख्याल आता है। मैं जल्दी से पतंग ढूंढने चला गया और वो मुझे मिल भी गया, लेकिन इसकी स्थिति तो बहुत गंभीर होती है। सबसे पहले इसकी पूंछ बनानी होगी। सबसे पहले मैं अपने कॉपी से एक पेज फाड़ लेता हूँ और अपनी किचन से थोड़ी सी चावल चुरा कर ले आता हूँ। सबसे पहले मैं इस पेपर को अच्छे से फोल्ड करके इस कैंची की मदद से इसे काटने लग जाता हूँ। अच्छे से काटने के बाद इसमें थोड़ा सा चावल को लगाकर इसे पतंग के नीचे वाले भाग में चिपकाते चला जाता हूँ और फाइनली ये कंप्लीट हो जाता है। चलिए अब इसे उड़ाने चलते हैं। जल्दी जल्दी में छत पे आकर इसे उड़ाने की कोशिश में लग जाता हूँ, लेकिन हवा न बहने के कारण मैं इस पतंग को उड़ाने में असफल रहता हूँ और इनको देखा तो अच्छा